ये जंगल हरे भरे पेड़ों और जीवंत जीवन से भरपूर है। यहाँ की हरियाली आंखों को ठंडक देती है और मन को शांति प्रदान करती है। इस जंगल में एक खास बंदर रहता है जिसका नाम मंटू है। मंटू अपनी चालाकी और बुद्धिमानी के लिए प्रसिद्ध है। देखो, मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। मंटू के करीबी मित्र हाथी, तोता और खरगोश हैं। ये सभी जंगल में मिलकर खेलते और मस्ती करते हैं। मंटू, चलो एक नई जगह खोजते हैं। हाँ, चलो। मंटू की चालाकी और बुद्धिमानी उसे हर परिस्थिति में मदद करती है। वो अपने मित्रों के साथ मिलकर हमेशा मजेदार योजनाएं बनाता है। जंगल के जानवर मंटू की कहानियां सुन रहे हैं। मंटू के किस्से जंगल भर में प्रसिद्ध हैं। उसकी चतुराई और उसकी योजनाएं सभी को हंसाती और चौंकाती हैं। मंटू और उसके मित्र एक नए रोमांच की योजना बना रही हैं। चलो दोस्तों, अगला एडवेंचर प्लान करते हैं। एक शांतिपूर्ण दोपहर के बीच जंगल में हलचल बढ़ी जब एक अजनबी शिकारी ने कदम रखा। शिकारी जानवरों को पकड़ने के लिए एक सुनियोजित योजना बनाता है जिससे जंगल में खतरा मंडराने लगता है। बंदर तेजी से अपने अन्य दोस्तों को चेतावनी देने के लिए दौड़ता है। बंदर के दिल में डर और चिंता थी। उसे अपने दोस्तों को बचाना था। हमें एक चालाक योजना बनानी होगी। हाँ, हम शिकारी को धोखा देंगे। बंदर और उसके दोस्तों ने मिलकर शिकारी के लिए एक चालाक जाल तैयार किया। यहाँ इसे और मजबूत करना होगा। हाँ, ताकि वो आसानी से फंस जाए। योजना के अनुसार सभी जानवरों ने अपनी भूमिका बखूबी निभाई। या तभी शिकारी जंगल में धीरे धीरे शिकार करने के लिए निकल जाता है और फिर तभी हाथी अचानक से सामने आके हमला करता है और शिकारी जाल में जाकर शिकारी ने अपनी गलती को स्वीकार किया और सबक सीखा और अब जंगल को हमेशा के लिए छोड़ने का निर्णय लिया। शिकारी के जाते ही जंगल में शांति लौट आई। आगे भी हमें मिलकर अपने जंगल की रक्षा करनी होगी।